नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं आपको उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम के लाभ। उज्जाई प्राणायाम आजकल देख लीजिए, थायराइड की समस्या बहुत सारे लोगों की हो रही है। थायराइड की समस्या होने से बच्चे में हकलाहट, तुलतुलाहट और गले की समस्या, हिचकी, खिचखिच, खांसी वगैरह बहुत सारे रोग हो जाते हैं। तो उनको दूर करने के लिए महिलाओं में विशेष करके थायराइड की समस्या बढ़ जा रही है। तो आपके शरीर में सूजन हो जा रहा है, शरीर में दर्द होता है, थकान रहता है, कमजोरी हो जाता है, कमजोरी महसूस होता है। तो आपको थायराइड की समस्या से निजात पाने के लिए आपको ये अभ्यास कम से कम 3 से 5 बार प्रतिदिन करना चाहिए। तो कैसे करेंगे? आपको लंबी गहरी सांस को भरना है। लंबी गहरी सांस भरेंगे, फिर धीरे धीरे सांस को छोड़ देंगे। फिर आप गले से घर्षण करते हुए आवाज़ निकालेंगे, निकालने का प्रयास करेंगे। हमारे साथ देखें कैसे करना है। फिर आपके ठुड्डी को गले से यहाँ लगाने का प्रयास करेंगे। यहाँ एक जलंधर बंद लगता है। श्वास को अंदर तक कुछ देर तक रोके रहेंगे। जितनी देर तक आवाज़ खींचते हैं उससे डबल आप सांस को रोकना अंदर। इस तरीके से अंदर करके श्वास को रोके रहेंगे कुछ देर तक। जितनी देर तक आवाज़ निकालते हैं उससे डबल रोकना है। तो इससे आपको बहुत सारा लाभ मिलेगा। फिर धीरे धीरे दाहिना नाक बंद करके बाएं से श्वास को निकाल देंगे। फिर से एक बार खींचेंगे। देखिए हमारे साथ कैसे करना है। फिर दाहिना नाक बंद करके बाएं से श्वास को निकाल देंगे। ये अभ्यास प्रतिदिन आप 3 से 5 बार करेंगे तो आपके गले में खराश और खांसी की समस्या बिल्कुल भी नहीं होगी। थायराइड से संबंधित समस्याओं का समाधान होगा। थकान, कमजोरी सब दूर होगा। आपका गला बढ़िया स्वस्थ और सुरीला रहेगा। जो बच्चे हकलाते तुलतुलाते हैं उनके लिए भी बहुत लाभप्रद है। तो ये अभ्यास आप लोग सभी लोग प्रतिदिन कर सकते हैं। ओम